अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये गाड़ी आई है, इसको हमने चेक करना है। ये चल नहीं रही, अजीब किस्म के साउंड निकाल रहा है। इसका हमने ये टाइमिंग बेल्ट चेक किया, वो भी लूज़ था। और ये टाइमिंग वैसे ठीक है, बस टाइमिंग बेल्ट थोड़ा सा लूज़ है। तो इसको टाइमिंग बेल्ट भी सेट करेंगे। और फिर हमने इसको चेक किया है सिलेंसर कैटालिटिक कन्वर्टर, जो कि बिल्कुल चौक था। ये आपको दिखाते हैं। ये अंदर से कैटालिटिक जो है वो फुल चौक हुआ पड़ा है। जो फर्स्ट कैप्सूल है वो ऐसे सारा टूटा पड़ा अंदर ही। ये देखें, ये कैटालिटिक का सारा अंदर टूटा पड़ा है और जाली सारी बंद हुई है। इसको हमने काट के पहला कैप्सूल निकालेंगे। पहला कैप्सूल निकाल के दूसरे कैप्सूल को बचाने की कोशिश करेंगे, उसको हम क्लीन करेंगे। पहले इसको हम काटते हैं। ये सारे बोल्ट जो है वो ख़त्म हुए पड़े हैं, ऊपर से जंग की वजह से गर्म हीट हो के ये जम जाते हैं। तो इसको काट के निकालना पड़ेगा। इस गाड़ी की ये प्रॉब्लम भी ये कैटालिटिक कन्वर्टर की है। इसके अलावा इसमें बड़ा मसला कोई नहीं। तो ये कैटालिटिक कन्वर्टर जो है बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। ये कैप्सूल इसका एक बचाने की कोशिश करेंगे ताकि जो कस्टमर है वो ज़्यादा एक्सपेंस से बच सके, क्योंकि ये ना तकरीबन 15 से 20 हज़ार का ये कैटालिटिक कन्वर्टर आता है। तो इसके लिए वो इतने कस्टमर पे नहीं कर सकता। इस वजह से हम एक कैप्सूल बचाने की भी कोशिश करेंगे और एक कैप्सूल को फर्स्ट वाले को निकाल लेंगे, जो कि बिल्कुल डैमेज है और गाड़ी चलने के मुताबिक बिल्कुल है ही नहीं, चल ही नहीं रही। गाड़ी को बांध के इधर लेके आए हैं, फिर उसको ये चेक किया तो ये प्रॉब्लम निकली है, क्योंकि गाड़ी चल नहीं सकती थी। तो अब हम ये इसको काटेंगे, फर्स्ट कैप्सूल वाले को निकालेंगे। तो अब हम ये कैप्सूल को चेक करते हैं, फर्स्ट वाले का क्या हालत हुई पड़ी है। ये सारा कचरा कचरा हुआ पड़ा और ये गाड़ी को चलने नहीं दे रहा। वो चौक हुआ पड़ा और एग्जॉस्ट निकल नहीं रही बाहर। तो ये देखें, ये भी इसकी भी दूसरे कैप्सूल की भी हालत गैर है। इसको हम क्लीन करेंगे, पानी मारेंगे, फिर केमिकल से साफ़ करके, फिर अच्छी तरह वॉश करके, फिर सिलेंसर को दोबारा वेल्ड करवाएंगे और इसको फिट करेंगे। ये पानी बहुत मुश्किलों से आ रहा है बाहर, इसको हम क्लीन करेंगे पहले।
ये दूसरा कैप्सूल क्लीन हो चुका है तकरीबन। ये कैप्सूल गुजारा कर जाएगा तो कस्टमर के थोड़े से पैसे बच जाएंगे। और इसको हम अब वेल्डिंग करवाएंगे ऊपर से। वेल्डिंग करके इसको हम वापस गाड़ी के साथ लगा के गाड़ी चेक करेंगे स्टार्ट करके। ये वेल्ड हो चुका है, गाड़ी बिल्कुल ओके हो चुकी है, बेहतरीन स्टार्ट हो।